आकृति जी, आपके लिए फोन। आप कहाँ पर हैं? आपका आने वाला फोन की घंटी बार बार बज रहा है। कृपया आप जहाँ कहीं भी हो जल्द से जल्द फोन रिसीव कीजिए। किसी को अर्जेंट बात करना है आपसे। आकृति जी, प्लीज पिक अप द कॉल। आपको चाहने वाले किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है। आप जहाँ कहीं भी हो जल्द से जल्द फोन उठाइए, वरना आपका फोन कट जाएगा।